अगर आपको गोभी से कुछ बनाना है वो भी कम तेल में, तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें। तो सबसे पहले गोभी को काट देना है, फिर इसको उबलते हुए पानी में थोड़े नमक के साथ 5 से 10 मिनट तक बॉईल करना है। जब तक ये बॉईल होती है हम इसका बना देते हैं पेस्ट, जिसके लिए मैंने कुछ बेसिक मसाले लिए हैं और जिंजर गार्लिक का पेस्ट। अब इसको अच्छे से मिक्स करना है और उबलती गोभी को इसमें डाल देना है। इसको अच्छे से जो ये पेस्ट बनाया है मिक्स कर देना है। फिर लेना है एक पैन या तवा, उस पर इसको डाल देना है थोड़े से ऑयल के साथ। 1 स्पून ऑयल मैंने डाला है। अब इसको दोनों साइड से पका देना है अच्छे से। बस फिर इसको गर्मा गर्मा सर्व करना है हरी चटनी के साथ।